तो हेलो दोस्तों, ये देखिए आज का मौसम, बारिश का सुनहरा मौसम। देखो, आज काफ़ी दिनों के बाद इतनी बारिश हो रही है दोस्तों। देख लो आप लोग के सामने पूरा एकदम। देखो इधर, देखो ये देखो, इधर अपनी धन्नो खड़ी है। इधर एक डॉग है, देखो ये बेचारा कितने आराम से सोया है। अब इसको कहाँ भगाए, सो आराम से, सोने के बाद सो ले आराम से। तबीयत, बारिश से तबीयत खुश है। देखो दोस्तों कितना तगड़ा बारिश, बहुत ज़्यादा बारिश।